आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी के हाल चाल। मैं हूं आपका दोस्त जयप्रकाश और लेकर आ गया हूं आप सभी के लिए कुछ खास। जी हाँ, बिल्कुल सुनकर आप इसको होंगे नहीं कभी उदास। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कंप्यूटर पर अपना टाइपिंग कैसे इंक्रीज कर सकते हैं ना। हाउ यू कैन इंक्रीज योर टाइपिंग इन द कंप्यूटर। तो आज आपके सामने बहुत सारे कंप्यूटर दिख रहे होंगे, आपको बहुत सारे कंप्यूटर हैं। मैं आज लाइब्रेरी में बैठा हुआ हूँ, तो आज मैं आपको यही बताने की कोशिश करूँगा कि आप कैसे अपना टाइपिंग इंक्रीज कर सकते हो। 35 to 38, 40, 45 वर्ड पर मिनट टाइपिंग कैसे कर सकते हो, वो भी बिना किसी मिस्टेक के। तो सबसे पहले तो आपको फिंगर जो है आपको कंट्रोल पे रखने होते हैं। जो फिंगर्स आपको अपनी कंट्रोल में रखने होंगे, और साथ ही आपकी जो फिंगर्स है उसको होम रो पे रखना होता है ना। तो फिंगर्स मेथड्स होता है, सबसे पहले हम रखेंगे होम रो पे। तो देखिए, जैसे मैंने रखा हुआ है, सबसे जो हमारा लेफ्ट हैंड का लास्ट वाला फिंगर है, जिसको हम इंडेक्स फिंगर बोलते हैं, सबसे लिटिल वाला, वो ए पे रहता है, और उसके बाद एस सेकंड फिंगर, फिर थर्ड डी, और फिर लेफ्ट फिंगर का जो थंब के बगल वाली फिंगर है वो कहाँ पे रहती है, वो रहती है एफ पे, है ना। यानी लिटिल फिंगर ए पे, उसके बाद वाली फिंगर एस पे, और उसके बाद वाले डी पे, और जो हमारा इंडेक्स फिंगर है वो एफ पे होना चाहिए। और उसके बाद जी और एच के लिए हमें स्पेस छोड़ देना है, जी एच के। और फिर राइट हैंड का जो हमारा इंडेक्स फिंगर है वो जी पे होता है, सॉरी, राइट हैंड का इंडेक्स फिंगर होता है जे पे, फिर उसके बगल वाला फिंगर होता है के पे, और फिर उसके बगल वाला फिंगर होता है एल पे, और फिर जो हमारा लिटिल फिंगर होता है वो होता है सेमी कॉलर पे, है ना। तो इस तरह से हाथ आपको रख लेना है, और उसके बाद आपके हाथ हमेशा उठे हुए होने चाहिए। यानी जब आप टाइपिंग कर रहे हो तो आपकी उंगलियां हमेशा उठी हुई होनी चाहिए। तो अब मैं आपको नोट पैड खोलता हूँ और मैं दिखाता हूँ कि मैं कैसे टाइपिंग करता हूँ। तो विंडो द्वारा मैंने यहाँ पे लिखना नोट NOT, नोट पैड मैंने एंटर कर दिया। अब यहाँ पे मैं कुछ टाइप करता हूँ। जैसे हम क्या टाइप करते हैं, ABCD जनरली। तो जब हम ए टाइप करते हैं, या तो इस तरह जब हम टाइप करते हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना कि जैसे आप ये आपने दबाया ए दबाया, उसके बाद स्पेस देने के लिए आपको राइट हैंड के थंब का इस्तेमाल करना है ना। यानी जब आप लेफ्ट हैंड से कोई बटन दबा रहे हो टाइपिंग के समय, तो आपको उस समय स्पेस के लिए राइट हैंड का यूज़ करना है। और जब आप राइट हैंड से कुछ टाइपिंग कर रहे हो तो उस समय आपको स्पेस बार के लिए लेफ्ट हैंड के थंब का यूज़ करना है। तो आप टाइपिंग इंक्रीज कर सकते हो। चलो मैं आपको कुछ टाइपिंग करके दिखाता हूँ। जैसे सपोज मैं आपके लिए कुछ टाइपिंग करता हूँ। मैंने टाइप कर दिया हेलो एवरीवन, हाउ आर यू। सुनिए आप, और मैं आपको सुनाता हूँ क्या बोला, हेलो एवरीवन हाउ आर यू। अब इसको मैं सेलेक्ट कैसे करूँगा, कंट्रोल A सेलेक्ट कमांड है, कंट्रोल B बोल्ड होता है, कंट्रोल C से कॉपी होता है, कंट्रोल D से एड्रेस बार होता है ना। तो इस तरह से आपको कमांड सारे याद रखने चाहिए। कंट्रोल V से पेस्ट होता है, कंट्रोल J से जस्टिफाई होता है, कंट्रोल E से क्या होता है बताइए आप लोग। मैं दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए मैंने जयप्रकाश टाइप कर दिया, कंट्रोल E दबाऊंगा, सेंटर अलाइन हो जाएगा। देखिए ये बोला नहीं क्योंकि तो अगर आप कंट्रोल E दबाएंगे तो सेंटर अलाइन हो जाएगा। ऊपर कहाँ पे होगा, जब आप वर्ड में होंगे, यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जब आप टाइपिंग करेंगे तो कंट्रोल E से क्या होता है, सेंट्रल अलाइन, और कंट्रोल L से होता है लेफ्ट अलाइन, और कंट्रोल R से होता है राइट अलाइन। तो ये टेक्स्ट एडिटर के काम में आता है। तो फिलहाल अगर आप टाइपिंग इंक्रीज करना चाहते हो तो सबसे पहली बात तो आपको ये भी ध्यान रखनी पड़ेगी कि आपको रेगुलर टाइप करना होगा, और टाइपिंग ऑडियो का आप सहारा ले सकते हैं। टाइपिंग ऑडियो आपको बड़ी आसानी से यूट्यूब पर मिल जाएंगे। और सेकेंड चीज़, आपको अगर बिना किसी मिस्टेक के टाइपिंग करना चाहते हैं तो आपको अपनी वोकेबलरी मजबूत करनी होगी, जो कि आप डेली लर्निंग इंग्लिश से कर सकते हैं। और साथ ही आप टाइपिंग मास्टर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं टाइपिंग के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं कंप्यूटर से संबंधित और वीडियो हम आपके लिए लेकर आएँ तो कृपया हमारे चैनल पर कमेंट करें और हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।